रोडे पिंड कौन नहीं जानता रोडे पिंड नूं। छोटे रोडियां दे विच सरपंच खड़ा मुंडा, उस मुंडे दा नाम हैगा लखवीर सिंह। ऐसे पिंड दे विच ब्रिजलाल खड़ा सरपंच जी, ब्रिजलाल जो एक प्रवासी है। गुरजंट सिंह भुट्टो नाम दे बंदे ने ब्रिजलाल नूं खड़ा कीता लखवीर सिंह दे खिलाफ सरपंची दीआं चोणां दे विच, जो एक प्रवासी बंदा है। ते गुरजंट सिंह भुट्टो श्रोमणी अकाली दल दा बादल दा खासम खास बंदा, इन्हां दी पंजाब दी जिहड़ी एग्जीक्यूटिव कमेटी आ उहदा भी मैंबर है। रोंदे आ, चीका मारदे आ, हो गया ओए, ओ हो गया ओए, लुट्टे गए ओए, पट्टे गए ओए, मारे गए ओए। संतां दा पिंड होवे रोडे ते इक गुरसिख नौजवान मुंडा सरपंची दी चोण लड़ रहा होवे लखवीर सिंह, उहदे खिलाफ बंदा सरपंच खड़ा होवे ब्रिजलाल जो कि प्रवासी इहदे खड़ा कीता होवे पिंड दे अपने आप नूं कड़म चौधरी मोहत वर्ग होंदे गुरजंट सिंह भुट्टो वर्गिया ने। इह औखियां हो जाणगियां, गंढां औखियां हो जाणगियां। ओह गंढां गदारो औखियां हो जाणियां, गदारो दलालो औखियां हो जाणियां। गंढां इह जिहड़ियां गंढां तुसीं दे रहे हो मूंह नाल वी खुलणियां नहीं, याद रखियो मेरी गल। ਲੈ ਵੀ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ। ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਖਰਬਾਂ ਨੇ ਜੱਗ ਜਹਾਨ ਦੀਆਂ ਲਾਹਨਤਾਂ ਨੇ। ਕੌਣ ਨੇ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਪਿੱਠ ਛੁਰਾ ਮਾਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕੰਡੇ ਬੀਜ ਰਹੇ ਨੇ, ਖਿਲਾਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਰੋਡੇ ਪਿੰਡ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਰੋਡੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਪਿੰਡ ਰੋਡੇ ਨੂੰ। ਸੱਜਣ ਵੈਰੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਵੇਲੀ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਰੋਡੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ। ਰੋਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ, ਰੋਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ, ਪਿਛਲੇ 40-45 ਸਾਲ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ। ਛੋਟੇ ਰੋਡਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੋਡੇ ਖੁਰਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਪੰਚ ਖੜਾ ਮੁੰਡਾ, ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ। ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਸਰਪੰਚ ਖੜਾ ਤੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੁੰਡਾ। ਇਸੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ ਖੜਾ ਸਰਪੰਚ ਜੀ, ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ ਜੋ ਇੱਕ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਹੈ, ਤੇ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਰੋਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜੰਪਲ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਰਪੰਚੀ ਦੀ ਚੋਣ ਲੜ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਚੋਣ ਲੜ ਰਿਹਾ ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ, ਇੱਕ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਹੈ। ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ ਖੜਾ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਸਰਪੰਚੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ 'ਚ? ਗੁਰਜੰਟ ਸਿੰਘ ਭੁੱਟੋ ਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰਜੰਟ ਸਿੰਘ ਭੁੱਟੋ ਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਰਪੰਚੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਇੱਕ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਬੰਦਾ। ਤੇ ਗੁਰਜੰਟ ਸਿੰਘ ਭੁੱਟੋ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਬਾਦਲ ਦਾ ਖਾਸਮ ਖਾਸ ਬੰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਗਜੈਕਟਿਵ ਕਮੇਟੀ ਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਹੈ, ਬਲਾਕ ਸੰਮਤੀ ਦਾ ਵੀ, ਸਰਕਲ ਦਾ ਵੀ ਜਹਿਦਾਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਿਹਾ ਗੁਰਜੰਟ ਸਿੰਘ ਭੁੱਟੋ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜਾ ਕੀਤਾ। ਬਾਦਲ ਵਾਲਿਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕੋਈ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਆਹ ਨਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਕਰਤੂਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਰੋਂਦੇ ਆ, ਚੀਕਾਂ ਮਾਰਦੇ ਆ, ਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਓਏ, ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਓਏ, ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਓਏ, ਪੱਟੇ ਗਏ ਓਏ, ਮਾਰੇ ਗਏ ਓਏ। ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੋਵੇ ਰੋਡੇ ਤੇ ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡਾ ਸਰਪੰਚੀ ਦੀ ਚੋਣ ਲੜ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੰਦਾ ਸਰਪੰਚ ਖੜਾ ਹੋਵੇ ਬ੍ਰਿਜਲਾਲ ਜੋ ਕਿ ਪ੍ਰਵਾਸੀ, ਇਹਦੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੜਮ ਚੌਧਰੀ ਮੋਹਤ ਵਰਗ ਹੋਂਦੇ ਗੁਰਜੰਟ ਸਿੰਘ ਭੁੱਟੋ ਵਰਗਿਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਔਖੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਗੰਢਾਂ ਔਖੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਉਹ ਗੰਢਾਂ ਗਦਾਰੋ ਔਖੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ, ਗਦਾਰੋ ਦਲਾਲੋ ਔਖੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ। ਗੰਢਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੰਢਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਵੀ ਖੁੱਲਣੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ। ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਟੋਏ ਪੱਟ ਰਹੇ ਹੋ, ਖੂਹ ਪੱਟ ਰਹੇ ਹੋ, ਕੰਡੇ ਬੀਜ ਰਹੇ ਹੋ, ਔਖੇ ਹੋ ਜਾਣੇ ਆ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਆ, ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਆ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ, ਸਰਬ ਸਾਂਝੀਵਾਲਤਾ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਖੜਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ ਕੇ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬ, ਪੰਜਾਬੀਅਤ, ਆਪਣੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੀ ਸੱਭਿਅਤਾ, ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਰੌਲਾ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ
धारा 371 वर्गे विशेष अधिकार होने चाहिए मिजोरम की तरह नागालैंड की तरह। जे भारत का संविधान सब लई एक है साढ़े उत्ते क्यों पाबंदी है उत्थे जां दूजे सूबयां दे क्यों पाबंदियां ने ते पंजाब नूं क्यों शामलाट बनाया होया वी जिहड़ा बंदा मर्जी आके जमीन लवे जिहड़ा बंदा मर्जी आके इत्थे नौकरी लवे। सो असीं पंजाब दे लोकां नूं लंबे समय तो यह सुचेत कर रहे हैं आगाह कर रहे हैं भी पंजाब दे लोको इस नूं मुद्दा बनाओ वोटां दे विच मुद्दा बनाओ कि बाहरला बंदा पंजाब दे विच आके जमीन ना खरीदे बाहरला बंदा पंजाब दे आके वोटर ना बने जी सद के आउण दिन आउण रात आउण कम कर जिवें असीं लोक जाने कम कर साडे भी जाते वह भी आउण कोई मनाही नहीं किसी ना असीं किसी के खिलाफ कोई साडे मन च कोई नफरत है असीं मनुखता नूं प्यार करन वाले इंसान हाँ पर हुण साडी होंद हस्ती दे उत्ते आके हमला शुरू हो गया साडी बोली नूं खतरा खड़ा हो गया साडे विरसे नूं खतरा खड़ा हो गया। पर मैं कसूरवार मनदा इन्हां पंजाब दे दलालां नूं दलियां नूं गदारां नूं जिहड़े ये कंडे पीज रहे ने अपने भाईचारे दे अपने लोकां दे खिलाफ जाके कल्ली फोकी चौधर दे मारे ये जिहड़ा नुकसान साडा कर रहे ने साडियां नौकरियां भी खोंगा जा रहियां साडियां जमीनां भी दबियां जा रहियां साडा रुजगार भी खोया जा रहा आ सब तो वध जिहड़ी मार पैणी आ पंजाब च मेरी गल याद रखियो आ जिहड़े साडे एससी भाईचारे वाले आ दलित भरा साडे जिहड़े कहिंदे सानू की परवाह जी साडे दा हक ते कोई डाका नहीं सा काम ही करना है जिहड़ा थोड़ा राखवा कोटा रिजर्वेशन है जिहड़ी उहनूं आके खाणगे याद रखियो। कल मैं कहिंदा बादलां दा प्रधान आ मुंडा नौजवान शायद झिंजरा नां उहदा उह अकाली दल दा प्रधान आ मुंडा उह बोल रिहा सीगा कि पंजाब पंजाबियां दा प्रवासियां दा नहीं आ उह भरावा तेरी पार्टी दा गुरजंट सिंह भुट्टो की कर रिहा है कहिंदे सोचिआ तुसीं की कीता लै झिंजर सिंह हुण सुण ला सुखबीर सिंह सुण लो हुण उह वक्तों खुंझे वाली गल आ डूमणी दे तुरे फिरदे आल पताल टोल दे जमीन तलाश दे तेरे प्यो ने प्रकाश सिंह बादल ने कंडे बीजे काम शुरू किया 300 बंदा सीएम सिक्योरिटी दे विच मुख्यमंत्री सिक्योरिटी दे विच 300 बंदा लिया के भर्ती किया सिपाही तो लैके डीएसपी तक सीधी भर्ती की कोई टैसट नहीं कोई इंटरव्यू नहीं कोई पेपर नहीं कितों लिया कुछ तो लिया एनएसजी चो जी नैशनल सिक्योरिटी गार्ड है कुछ लिया गए बंदे अपने सीआरपी दे विचों सीआईएसएफ दे विचों जिहड़ा 300 बंदा सीएम सिक्योरिटी भर्ती किया गया सिपाही तो लैके डीएसपी तक भर्ती किए गए बंदे पहला बादल ने फिर कैप्टन ने काम सिरे लाया उन्होंने ड्यूटी ये भी ये जो 300 बंदा भर्ती किया गया सीएम सिक्योरिटी रहूगा पहला उन्होंने पीएपी के नंबर दिए गए हुण जिले चलाते साडा कोई नौजवान भर्ती हुंदा पंजाब दा किसी भी पंजाब पुलिस च हुंदा किसी होर महकमे च हुंदा उन्हूं 3 साल के लिए बेसिक तनखाह दी जाती है 10,000 जी 15,000 3 साल तक इन्हों पूरी तनखाह पहले दिन तो ही लगद दी गई तो चंडीगढ़ के सरकारी रहायशा कोठियां दित्तियां गई। सो भरावो अकल नूं हाथ मारो अकल नूं हाथ मारो वो दलालो वो गदारो आ जिहड़े तुसीं कंडे बीज रहे हो ना आ पिंडां दे बच्चे जिहड़े कड़म चौधरी बैठे आ कंडे बीज रहे आ आपदे पल्ले झोले च झोली च दाणे है नहीं आप तो जितया नहीं जाता तो तुसीं लिया के आ खड़ा कर दो आ खड़ा कर दो तो नुकसान कर रहे हो किड्डा वड्डा आने वाले समय के। सो पंजाबीओ जे पंजाब बचाउणा सब तो अहम मुद्दा हैगा इहदे उत्ते उठ के रौला पाओ दो चार बंदे बोलदे किहड़ा बोलदा सियासी बंदा जो कल्ला सुखपाल सिंह खहरा बोलदा उहने बिल भी लिया विधानसभा दे विच भी पंजाब दे अंदर बाहरला बंदा कोई जमीन ना लै सके बाहरला बंदा नौकरी ना लै सके इहदे लई मता लैके आंदा सीगा भी कानून बनना चाहिए जिवें दूजे सूबयां च नहीं सुनवाई हुई चुप करके सारे घुंगणियां पा के मूँह च स्पीकर ने चक के मता उह मारिया टोकरी च ते मुख्यमंत्री साहब साढ़े सतौज वाले ये कह रहे सीगे कि जी ये तां पंजाब दे विच सब नूं खुल्ल है जी जे पंजाब च खुल्ल है भवंसियां फिर यू अपना खुल्ल दवा हिमाचल च खुल्ल दवा राजस्थान जमीन लैण दी साडे लोकां नूं भी उत्तराखंड नागालैंड मिजोरम किन्ने सूबे आ जिहड़े नूं विशेष अधिकार ने ते पंजाबियां नाल भी वादा होया 47 च कि तुहाडा उह खित्ता जदों तुसीं आजादी का पूरा निघ माणोगे तुहानूं अपना सारियां सुख सहूलतां होणगियां अपने मुताबिक तुहाडे मुताबिक चलिया जाऊगा जिहड़े राज्यां दे अधिकारां दी गल हक्कां दी गल लगातार सेंटर दब रहा लगातार सेंटर मार रहा राज्यां दे हक खो रहा दब रहा कदे कीती है गल भांसियां दे उत्ते।